अब मैंने गाड़ी साफ की है और अब घर जाने के लिए दुआ करे, अल्लाह करे खैर खरी। ये देखेगा हाल, उफ माय गॉड, जिस स्नो इतनी ज्यादा पड़ रही है ना, आज स्नो स्टॉर्म आया हुआ है और गाड़ियां इसमें इतनी ज्यादा स्लिप करती है ना, बस अल्लाह हिफाजत करे, अल्लाह ही अपनी के जाए बस। ये गाड़ियों की कंडीशन देखे जरा, क्या बना हुआ, हर एक की गाड़ी अपनी साफ, वो आ रही है जो सामने गाड़ी, अपने टीचर पहले इसको साफ करेगी और फिर जाएगी है, लेकिन फिर दोबारा बर्फ से भर देंगे गाड़ी। शीशे बहुत कुछ नज़र नहीं आ रहा, शीशे इतनी ज़्यादा ना पगल में, फिर अभी मैंने क्लीन किया फिर पर वही आ रहा। शीशे बढ़ते जा रहे हैं, देखना मुश्किल हो रहा है। सुभान अल्लाह जी, सफ़र काले बूढ़, अल्लाह तेरा बिस्मिल्लाह। चलो स्लोली स्लोली निकाले, बहुत बुरा हाल है सड़कों का। बहुत बुरा हाल होता है इस मौसम में ना, घर ही बैठ जाना चाहिए ना, ऐसी सर्दी में ना, ऐसी सर्दी तो क्या इस किस्म के ख़राब है तो मैंने रिस्क नहीं लेना चाहिए भाई, नहीं देखिए अब तो उसकी क्या कंडीशन है।
क्रॉसिंग गार्ड थे। ये खुद ही रुकेगी स्लिप होके। इसको आप जो मर्जी आप ब्रेक लगाएं, इसको स्टीयरिंग से रोके, ये नहीं रुकेगी। ये अपनी मर्जी से जाके जहाँ चाहेंगे ना, जहाँ ये देखेंगे रीजनेबल स्पॉट के, वहीं खुद ही रुकेगी जाके। और ये सारी रात का अभी ये 3:40 हुई है टाइम, 3:45, और ये सारी रात ये पढ़नी है। रात को सुबह जाके 8 बजे खत्म होगी और 8 बजे तक सड़कों का जो हाल है बहुत बुरा होगा। ये मेरे इस रोड के राइट साइड पे चर्च है, 3 होटल, और राइट लेफ्ट पे स्टोर्स हैं जो दूसरे रोड पे। सड़कों के ऊपर जो सॉल्ट पहुँच रही है, आई थिंक पीछे पीछे नहीं चलती। देख नहीं सकते, सब भरे हुए, कुछ नज़र नहीं आ रहा। आप इसी के पीछे पीछे आस्ते आस्ते निकल जाए बाकी आसमान। शुक्र है सुनने वाले सो रहे होंगे, और पाकिस्तान के हालात भी बहुत ज़्यादा
ये स्नो रिमूवर है। ये वो रोड है जहाँ पे उड़ाई जाती थी सड़क को। आज देखिए क्या हाल बना हुआ है इसका। ठीक था क्योंकि ऑलमोस्ट ये 10:40 पे स्टार्ट हुई है। सुबह बिल्कुल कम्प्लीटली एवरीथिंग वाज ओके। एक बीच में आना चाह रहा है, इस बेचारे को रास्ता दे, जो भी खड़ा देख रहा है ये रास्ता दे दे। आजा भी आजा, तू तुझे भी रास्ता दे। चल बीच में मर्जी कर गाड़ी अपनी। चलो चल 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 कर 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 निकल भाई निकल। चले रास्ता देना महंगा पड़ गया है, बीच में खड़ा हो गया। चल भी निकाल गाड़ी अपनी। सकते हो तो ये देखिए कैसे ब्लैक सा आइस से भरा हुआ आसमान। पूरी ये स्नो स्नो हर तरफ है, जमीन पे भी आसमान पे भी हर जगह स्नो स्नो। ओह माय गॉड, मेरा बैक जो मिरर है ना वो कंप्लीटली उससे भर चुका है स्नो से। आई कैन सी एनीथिंग, आई कैन सी एनीथिंग। शहर और अब हम मिसिसागा में एंटर हो गए। टोरंटो शहर को छोड़ के मिसिसागा शहर आ गया। स्नो रिमूवर ये देखे ट्रक फेर रहे हैं स्नो रिमूवर। ये सारी रात रिमूव करेंगे स्नो को। देखिए आगे जो गाड़ी आप देख रहे हैं कितनी भरी हुई भर गई है। इसी तरह सेम लाइक दैट माय कार इज फुल ऑफ स्नो। शीशे देखिए, हर चीज़ अगर आप गौर से मेरी गाड़ी को तो नहीं देख सकते, इस अगली को देखो, इसके शीशे, इसकी हर चीज़ उसकी भरी हुई है जो मेरे आगे जा रही है स्नो से।
सामने गाड़ियां भी देखी क्या हाल हुआ है सब गाड़ियों। ये देखिए इसका बैक मिरर देख सकते हैं आप लोग, ये जो गाड़ी मेरे आगे जा रही है इसका वो वाली, वो सारा उसका बैक उसका भी कवर हुआ है, कुछ नजर नहीं आ रहा गाड़ी का इसका। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे, अल्लाह हमारे को सामान में रखना और फैमिली से अपनी फैमिली में पहुँचाना है अल्लाह। ये आप ट्रीज देख सकते हैं राइट लेफ्ट पे, ट्रीज फुल ऑफ स्नो, सारे भरे हुए हैं स्नो के साथ। जब मैं शुरू में कनाडा आई थी उस वक्त बहुत अच्छा लगता था, बे स्नो देखे भी ऐसे देखे लेकिन देख के अब तो इतना हुआ है ना कि अब तो मुझे समर सीज़न अच्छा लगता है, विंटर मुझे नहीं अच्छा लगता। विंटर में ये कुछ होता है, हैवी क्लोथ पहनो, कवर अप होके बाहर निकलो। ये राइट लेफ्ट पे आप देखिए क्या हाल हुआ है रोड्स का भी। और मैंने तो ये जगह देखी बीच में अड़ते ये स्नो रिमूवर है, गाड़ियाँ देखे भागे फिर रही हैं स्नो को रिमूव करने के लिए, ये रोड्स को क्लियर करेंगे। इस पे अब मैं ख़त्म मेरा सफ़र हुआ और वो अब मैंने राइट लेन चेंज करती हूँ, डिक्सी पे चलती हूँ, राइट टर्न लेती हूँ और डिक्सी रोड लेती हूँ। वहाँ से मैंने अब राइट पे जाना, राइट चेंज करके अब डिक्सी पे चलती हूँ। गाड़ी का आगे ट्रंक देख सकते होंगे, अगला हिस्सा भी देखो कैसे आइस से भरा हुआ है स्नो से। चलिए जी सिग्नल दे राइट का, राइट को टर्न करें। आज इन्होंने छुट्टी नहीं दी, नहीं तो सम टाइम ऐसी कंडीशन होती है उसमें स्कूलों को बंद कर दिया जाता है। तो बसें भी स्लिप होती हैं पता नहीं, लेकिन आज इन लोगों ने स्कूल बंद नहीं किए। इतना बैड वेदर है तो स्कूल स्टिल ओपन है।
अब राइट साइड वाले तो बेशक रेड लाइट हो, राइट पे तो टर्न ले सकते, लेकिन आगे बस खड़ी हुई है। चले शुक्र है, बस राइट पे टर्न ले, चले राइट पे शौक देखने का वो ज़रूर देखे इस वीडियो, जिसको स्नो देखने का शौक है। किस तरह पड़ती है स्नो। मेरे राइट साइड पे इधर कैमरा भी लगा हुआ है इधर। शीशे से ऐसे गिर रही है जैसे क्या होता है। चलिए जी, बंदा अल्लाह के आसरे भी चला जा रहा है। सड़क मुझे ये नज़र आ रही है, रोड सो स्लिपरी मुझे ना शेड नज़र आ रहे हैं इस रोड, ये ना आगे गाड़ी यार, ये स्लिपरी काफ़ी स्लिपरी सी लग रही है मुझे। बाहर कोई सामान में अपने घर लेके जाए। ये स्कूल की बस जा रही है मेरी राइट साइड पे, ये देखिए ये स्कूल की बसें जा रही है। क्योंकि स्कूल ओपन है ना, स्कूल इन्होंने क्लोज नहीं किए, आज स्कूल ओपन ही रखे हैं इन्होंने। इनको स्कूलों को क्लोज कर देना चाहिए था। ये स्कूल बसें हैं जी यहाँ की, बच्चों को लेके जा रही हैं स्कूल स्टूडेंट्स को। सॉरी अगर देखते हुए ये वाइपर के वो जो शोर आपके दिमाग को हिट करे तो आई एम सो सॉरी बिकॉज वाइपर बेचारे वो शोर मचा रहे हैं। वो अब इसके बगैर गुजारा नहीं, मैं वाइपर बंद नहीं कर सकती, क्योंकि वो स्नो जो शीशों पे पड़ेगी ना तो उसको ब्लॉक करेगी और फिर मैं कुछ देख नहीं सकती। मैंने 2 मिनट रोके हैं
देखें जरा, ये देखिए स्नो पड़नी शुरू हो गई शीशे के ऊपर। ये देखिए एकदम क्लियर हुआ है। पाकिस्तान में भी लोग पैसे खर्च करके मरी देखने जाते हैं। मैंने कहा मैं आपको कनाडा की मरी दिखा दूं। स्नो देखने जाते हैं वो लोग। बेटे का फोन आ रहा है बीच में, लेकिन मैं उसको उठा नहीं सकती। अब वो आई नो वो परेशान हो गया ना कि मामा बहुत ज़्यादा स्नो पड़ गई और मामा आ रही है, और बच्चे परेशान हो जाते हैं ना घर में। अब मैं फ़ोन अलाउड नहीं है जहाँ पे फ़ोन नहीं आप पिक कर सकते, आप फ़ोन को नहीं ले सकते, क्योंकि 5,000 के लोग 5,000 तक जुर्माना इन लोगों ने किया हुआ अगर आप गाड़ी चलाते हुए फ़ोन सुनोगे या फ़ोन करोगे। तो यहाँ पे अब बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स बनाए हुए हैं इन लोगों ने, इसलिए से ट्रैफिक का मसला बना हुआ है। ये वो रोड से जहाँ ट्रैफिक भागे फिरती है, स्लो स्लो ही निकले। जो बेचारे मरी वगैरह नहीं जा सकते, वो स्नो नहीं दे सकते, वो घर में बैठे देख सकते हैं अगर देखना चाहें, अगर उनको पसंद आए। मेरा मकसद सिर्फ आपको ये मौसम ये बताना है कि देखिए इस मौसम में ये देखिए ड्राइविंग अब आप देख रहे हैं, 7 लेन भी टू स्लो जा रही है, हमारी भी ये देखिए गाड़ियाँ कैसे जा रही हैं स्नो में। क्योंकि मैंने तो अभी यूट्यूब मैंने बताया नहीं आपको, छोड़ दिया हुआ, मैं तो नहीं, बस शौक किया कभी कभी ऐसी कोई ऐसा हो जाए मौका तो मैं उसमें कोई वीडियो डाल देती हूँ। अदरवाइज़ मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं इसको 3 फील्ड बन जाती हैं। एक अगर मैं इसको यूट्यूब चलाऊँ तो एक ये फील्ड है, सेपरेट ये भी एक इसकी पूरी फील्ड है, टेंशन मांगती है, एक वो घर मांगता है, एक जॉब जो है वो मांगती है। तो एक इंसान के लिए इतना नहीं है कि हर चीज़ को मेंटेन रख सके और हर एक को टाइम दे सके।
इसलिए मैं कभी कभी जो मौका होता है, तो आज क्योंकि वेदर था, स्नो स्टॉर्म आया हुआ था, तो मैंने कहा चलो आपको भी दिखा देती हूँ, साथ साथ आप भी देखते चले जाए। इसको मुझे टाइम मिला, मैं कल लोड करूँगी आपके लिए। आज तो मैं बना रही हूँ ना, कल आपके लिए होना तो ये चाहिए था आपको लाइव दिखाती। जैसे ये देखिए अब स्टीयरिंग घूम रहा है, मुझे पता है ये स्टीयरिंग है ना, खैर जो स्टक हो कहीं पे ट्रैफिक। चेंज करनी है, वो बीच में से गुजर के देखते हैं चेंज करना। मेरे सेंटर में एक दीवार सी बनी हुई है स्नो की, गाड़ी भी शुक्र अल्लाह का, लाख लाख अल्लाह की नेमत है आपके पास। आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, पूरे टाइम पे अपने काम पे जाते हो, टाइम पे अपने घर आ जाते हो। जब मैं कनाडा में आई थी तो मेरे पास हर बार जो नया बंदा आता है उसके पास गाड़ी तो नहीं होती ना, कुछ भी नहीं होता उसके पास, हैंड टू माउथ ही होते हैं वो लोग। और मुझे पता है कि मैं 2 घंटे की मेरी जॉब स्कूल की होती थी, और उसमें मैं 4 बसें बदल के जाया करती थी। 4 बदल के जाना और 8 एक दिन में 2 घंटे की जॉब के लिए करती थी। यहाँ रहने के लिए आपको शुरू में अगर आओगे तो आपको ये नहीं है कि वो प्लेट में रख के आपको डॉलर दे देंगे, बहुत हार्ड टाइम गुजारना पड़ता है यहाँ पे। लेकिन ये है कि आपको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, अपनी मंजिल बंदा पा लेता है, स्लोली आप जो चाहते हो कर लेते हैं। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे आके आपको पहले आउट जॉब करनी पड़ती है, आपकी फील्ड की जॉब नहीं मिलती, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे स्टडी करना पड़ेगा। अगर आप कहोगे कि आप पाकिस्तान की स्टडी पे वो आपको जॉब दे दें, नहीं, पाकिस्तान की स्टडी को वो नहीं, ये लोग कनाडा नहीं मांगते, ये अमेरिका पास उसकी स्टडी को नहीं मांगते, ये सिर्फ अपनी स्टडी को प्रेफरेंस देता है। तो लिहाजा मुझे भी फिर यहाँ आके टीचिंग की स्टडी 2 साल करना पड़ा, कोर्स 2 साल पढ़ाई करके, और अब अल्हम्दुलिल्लाह वो जॉब है मेरे पास, अच्छी जॉब है, शुक्र अल्लाह का, लाख लाख है। ये देखिए इस वेदर में ऐसे गाड़ियाँ चलती हैं, स्लो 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 स्लो, आप भाग सकते ही नहीं हो, आप सो फास्ट ड्राइविंग नहीं कर सकते क्योंकि गाड़ी स्लिप होगी आपकी और हिट करेगी दूसरी गाड़ी को। जब हिट करेगी तो जारी बात है इंश्योरेंस बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, इसलिए कोई भी रिस्क नहीं लेता गाड़ी को ना, तेज चलाने का कोई बंदा रिस्क नहीं लेता गाड़ी का। ये देखिए हर कोई स्लो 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 जा रहा है। चले जी अब हमने लेफ्ट टर्न लेना है और लेफ्ट का सिग्नल दो।
की हीट बहुत तेज है। चलिए चलिए चलिए, रोड क्लियर। तो मैं भी निकली इधर से, निकल। चलिए अब हमने डिक्सी रोड को छोड़ दिया और अपने घर की रोड ले ली। आपको ये देखिए पाकिस्तान का और उसका फ्लैग। गाड़ी को किया बंद और हार्डली हमने लगा ली अपनी गाड़ी। और अब आपको बाहर का सीन जरा दिखाऊं मैं। ये देखिए कितनी पड़ गई है स्नो। ये देखिए स्नो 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 इतनी ज़्यादा हो गई है। ये देखिए बाहर का आप देख रहे होंगे स्नो पहाड़ी। ये देखिए कैसे पहाड़ी है। तो अल्लाह के शुक्र अब हम आ गए हैं घर। तो इसके साथ ही इजाज़त दें। और अगर वीडियो पसंद आए ज़रूर इसको देखना। मैं नहीं भी कहूँगी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नो ये तो मैंने शौक किया, सिर्फ अपने शौक के लिए इसको कंटिन्यू करती रहती हूँ आप लोगों के लिए। ये कभी कोई इम्पोर्टेंट कोई चीज़ मिले तो इसको लोड कर देती हूँ। अदरवाइज़ कोई नहीं, दिल चाहे तो देख लेना, नहीं दिल चाहे तो अल्लाह हाफिज़।